बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ एक ऐसे अहम, आम लेकिन बाज़ औक़ात परेशान कुन मसले पर बात करेंगे, और वो मसला क्या है? वो मसला है हिकअप यानी कि हिचकी। हिचकी बाज़ औक़ात इस तरह परेशान कुन भी बन जाती है कि इंसान उससे तंग आ जाता है, और बहुत से लोगों के अंदर ये मसला देखा गया है कि उनको हिचकी जब लगती है तो वो सारा सारा दिन गुजर जाता है, 24 घंटे गुजर जाते हैं, वो परेशान रहते हैं। आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे, इसकी वजूहात बताएंगे, इसकी अलामात और इसका इलाज बताएंगे, आपको बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन्स, और आपको ये भी बताएंगे कि हिचकी कितनी देर अगर आती है तो ख़तरनाक हो सकती है आपके लिए, तब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तमाम डिटेल आपको बताएंगे इंशाल्लाह। आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, सबसे पहले तो ये जानते हैं कि ये हिकअप, हिचकी यानी कि है क्या ये। नाजरीन, अक्सर औकात हमारा जो डायफ्राम होता है हमारे पेट के अंदर, जो उसके अंदर जब सुकड़ाव आता है, जब हम सांस लेते हैं, तब हमने अगर कोई चीज़ खाई होती है, हमारे मैदा के अंदर भारीपन होता है, या हमें गैस होती है, या कुछ इस तरह का मामला होता है, तो हमारे डायफ्राम के सिकुड़ने से हमारे गले के अंदर, हमारे मैदा पर भी दबाव पड़ता है, और हमारे गले के अंदर से एक आवाज़ आती है दबाव की वजह से, जिसे हम हिच कहते हैं। तो इसकी वजह से इसका नाम रखा गया है हिचकी। इसको इंग्लिश में हिकअप कहते हैं। और हिचकी, इसकी वजूहात क्या होती हैं? वजूहात भी मैं आपको बताता हूँ। हमने वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं करनी। बहुत से दोस्त कहते हैं कि वीडियो लंबी हो जाती है। हमारी कोशिश यही होती है कि आपको मुकम्मल इलाज भी बताएं। नाजरीन, हिचकी की वजूहात जो हैं वो बहुत सी हो सकती हैं। या तो आपने गलत खुराक खा ली है, आपका मैदा ख़राब हो चुका है, या आपके पेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा गैस बन चुकी है, या आपके गुर्दों में पथरी है, या आपको कोई और मसला है पेशाब का, या कोई जिगर का मसला है आपको, यानी दूसरे मसाइल की वजह से भी आपको हिचकी हो सकती है। और हिचकी की जो एक और भी वजह है सबसे बड़ी, जब हम खाना खाते हैं तो बहुत से लोग गलती ये भी करते हैं कि जल्दी जल्दी खाना शुरू कर देते हैं, या उसमें गलती ये भी करते हैं कि ठंडा और गर्म एक साथ खाना शुरू कर देते हैं, तो इसकी वजह से भी आपको हिचकी लग सकती है। या ज़्यादा खट्टी चीज़ें खा लेना, ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें खा लेना, उनकी वजह से भी आपको हिचकी लग सकती है। यानी हिचकी की बहुत सी वजूहात हैं, कोई भी वजह हो सकती है। इसमें असाबी दबाव भी हो सकता है, आपको तनाव हो सकता है, टेंशन हो सकती है, और आपका मैदा ख़राब होना ये भी इसकी वजह हो सकती है बड़ी। और यानी कि ज़हनी तौर पर इंसान अगर डिप्रेस्ड है तो उसकी वजह से भी आपको हिचकी आ सकती है, असाबी तनाव की वजह से। यानी कि इसकी बहुत सी वजूहात हैं। तो अब हम चलते हैं इलाज की तरफ। इलाज हम आपको बताएंगे इसका, जो हमारा आज का मेन टॉपिक है हिचकी का इलाज हम आपको बताएंगे। मेडिसिन्स होम्योपैथिक बेहतरीन मेडिसिन्स होंगी। आपने वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखना है, क्योंकि आखिर में भी हम जो मेडिसिन आपको बताने वाले हैं वो शदीद कंडीशन में, जिससे इंसान तंग आ जाता है, परेशान हो जाता है, आखिर में हम आपको वो मेडिसिन बताएंगे। आपने वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखना है। नाजरीन, इसमें जो सबसे पहले मेडिसिन की हम बात करेंगे वो है नक्स वोमिका। नक्स वोमिका मेडिसिन भी बहुत बड़ी मैदा की दवा मानी जाती है। होम्योपैथी के अंदर बहुत से मैदा के मसाइल जो हैं नक्स वोमिका मेडिसिन से ठीक होते हैं। और ख़ास तौर पर अगर हिचकी इस वजह से लगी हो कि आपने खाना ज़्यादा खा लिया है, या बदहज़मी हो गई है आपको खाने की वजह से, या आपकी खुराक जो है वो ज़्यादा तेज़ाबियत वाली है, एसिडिटी उसमें बहुत ज़्यादा है, तो इस तरह की अगर आपने चीज़ें खा ली हैं, स्पाइसी फूड्स वगैरह, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, तो तब आपको अगर हिचकी लगी है तो उसके लिए जो बेहतरीन मेडिसिन है, क्योंकि ये आपके मैदा के अंदर मसला हुआ है, वो मेडिसिन है नक्स वोमिका। इनका मैं आपको इस्तेमाल आखिर में बताऊंगा, पहले आपको तमाम मेडिसिन की डिटेल बता देते हैं। और नाजरीन, इसके अंदर जो दूसरी मेडिसिन है वो है मैग्नीशिया फॉस। मैग्नीशिया फॉस मेडिसिन जो है ये भी बहुत ज़बरदस्त है। अगर आपके पेट के अंदर दबाव पड़ता है, दबाव की वजह से, स्ट्रेस टेंशन की वजह से भी अगर आपके पेट में दबाव है, मरोड़ है पेट के अंदर, दर्द है, यानी इस तरह की अगर कंडीशन आपके पेट के अंदर मिलती है, दर्द, बेचैनी, मरोड़, उसके साथ ही अगर आपको फिर हिचकी लग गई है, तो फिर आपने मैग्नीशिया फॉस मेडिसिन इस्तेमाल करनी होती है। बहुत ही ज़बरदस्त है।
नाजरीन अब बात करते हैं कि इसमें तीसरी कौन सी मेडिसिन पाई जाती है जो कि हिचकी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, वो है इग्निशिया। इग्निशिया मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है ऐसे केसेस के अंदर जब आपको ख़ास तौर पर गम की वजह से, सदमे की वजह से, स्ट्रेस की वजह से अगर आपको हिचकी लगी है, तब आपके लिए इग्निशिया मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त काम करेगी। और नाजरीन इसके अंदर जो चौथी मेडिसिन है वो है हायोसियामस। हायोसियामस जो मेडिसिन है वो भी बहुत ज़बरदस्त है। अगर आपके अंदर असाबी तौर पर कमज़ोरी है, आप कमज़ोर हैं असाबी तौर पर, ख़ास तौर पर वो लोग भी जिनकी ज़ुबान में भी लुकनत आ चुकी होती है, यानी ज़ुबान अटक अटक के वो बोलते हैं, इस तरह के जो मरीज़ होते हैं उनके अंदर भी ये मेडिसिन इस्तेमाल की जाती है, बहुत अच्छा काम करती है। लेकिन हिचकी के अंदर कोई भी आम इंसान है, अगर उसका असाबी निज़ाम कमज़ोर है, नर्वस सिस्टम कमज़ोर होने की वजह से जब उसको असाबी तनाव पड़ता है उसकी बॉडी के अंदर, छोटी छोटी बात पर भी अगर उसको टेंशन होने लग जाती है या हिचकी आना शुरू हो जाती है असाबी तनाव की वजह से, तो उसके लिए हायोसियामस मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है। ख़ास तौर पर रात को भी अगर सोते हुए हिचकी लग जाती है, उसको बेचैनी होती है, तो इन तमाम चीज़ों के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है हायोसियामस। नाजरीन इसके अंदर जो पाँचवीं मेडिसिन है वो है साइना। साइना मेडिसिन बहुत ही ज़बरदस्त है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जिनके पेट के अंदर कीड़े पाए जाते हैं, चाहे वो बच्चे हैं, नौजवान हैं, बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं, कोई भी हैं, अगर उनके पेट के अंदर कीड़े पाए जाते हैं तो उनको हिचकी लगना शुरू हो जाती है। उसकी वजह से जिसके भी पेट में कीड़े होते हैं उनको पता होता है, उनकी जो अलामात होती हैं वो आम होती हैं, या तो उनको एनस में यानी पखाने वाली जगह पर उनको ख़ारिश वगैरह भी होती है, महसूस होते हैं कीड़े, उस तरह के भी अगर फीलिंग्स आती हैं, महसूस होते हैं, तो तब आपको हिचकी भी लगी है साथ, तो तब आपके लिए साइना मेडिसिन बहुत अच्छा काम करेगी। या बच्चा जो है वो अपना नाक जो है वो बार बार मलता रहता है, कोई अगर उसे उठाता है तो उसके कंधे पर नाक मलना शुरू कर देता है, या बड़े भी हैं अगर उनके नाक में ख़ारिश होती है मुसलसल, भूख हद से ज़्यादा हो जाती है और एनएस वाली जगह पर भी ख़ारिश होती है, तो इस तरह के लोगों को पेट के अंदर कीड़े होते हैं, उनके लिए हिचकी के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है साइना। और नाजरीन इसके अंदर जो आखिरी मेडिसिन है बहुत ज़बरदस्त है, जो उन लोगों के लिए मैंने ऐसे मरीज़ देखे हैं जो बेचारे परेशान हो जाते हैं, जिनको 24 घंटे से ज़्यादा गुजर चुके हैं हिचकी आते आते, कई कई दिन उनको लग जाते हैं। हिचकी के लिए आपको फ़िक्र तब करनी चाहिए अगर आपको एक आधी बार लगी है, यानी आपने कुछ खाया पिया है या 1-2 घंटे से आपको लगी हुई है, तो तब आपको ज़्यादा फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आप पानी पिएंगे या कोई ऐसी चीज़ खाएंगे उससे भी आपको ठीक हो सकती है हिचकी खुद ब खुद। लेकिन परेशान कौन तब होती है हिचकी जब आपको 24 घंटे भी गुजर जाते हैं, कई कई दिन गुजर जाते हैं लोगों को, जब वो परेशान हो जाते हैं, तो उनके लिए जो मेडिसिन काम करेगी बहुत ही ज़बरदस्त है, वो है क्यूप्रम मेट मेडिसिन। नाजरीन क्यूप्रम मेट जो मेडिसिन है वो बहुत ही ज़बरदस्त है ऐसे लोगों के लिए जिनको कई कई दिन तक हिचकी जो है वो तंग करती है, वो परेशान होते हैं बहुत ज़्यादा, असाबी तौर पर भी वो कमज़ोर होते हैं और साथ ही साथ उनको झटके लगना शुरू हो जाते हैं। झटकों के साथ भी अगर कोई चीज़ खाते हुए भी चाहे झटका लगा है आपको, या डायफ्राम में या पेट में आपके जिस तरह मसला होता है, मैदे का मसला होता है, तो किसी भी मसले की वजह से आपको अगर झटके भी लगते हैं और साथ ही आपको हिचकी भी आना शुरू हो जाती है, तो ऐसी सूरत हाल के लिए क्यूप्रम मेट मेडिसिन बहुत ही ज़बरदस्त है। तो नाजरीन इन तमाम मेडिसिन्स को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले मैं आपको मशवरा यही दूंगा, पहले किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें अगर आपका मसला सीरियस है। अगर आपके करीब कोई भी अच्छा डॉक्टर नहीं है दूर दूर तक, तो आपको मसला भी हल करना है, तो फिर जिस तरह हम आपको बता रहे हैं वीडियो के अंदर, आप उस तरह मेडिसिन्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा, ये ऐसी मेडिसिन्स नहीं हैं। नाजरीन अब बात करते हैं इन मेडिसिन्स के इस्तेमाल की कि इनको आपने इस्तेमाल कैसे करना है। आपने इनमें से कोई भी मेडिसिन अगर इस्तेमाल करनी है तो उसकी आपने 30 पोटेंसी लेनी है, 30 पोटेंसी आप लें। अगर आपको मसला ज़्यादा है तो आपने हर 1.5 से 2 घंटे बाद आधा कप पानी लेना है, ताज़ा पानी, उसके अंदर आपने इस मेडिसिन के 7 ड्रॉप्स डालने हैं जो भी आपने यूज़ करनी है, और हर 1.5 से 2 घंटे बाद आपने वो मेडिसिन पीनी है। और देखें आप जैसे जैसे आपका मसला ठीक हो रहा है, और उसी तरह आप फिर मेडिसिन को आहिस्ता आहिस्ता करके छोड़ दें। दिन में 3 बार कर दें, फिर दिन में 2 बार, फिर 1 बार, और फिर मेडिसिन को छोड़ दें। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा नज़र आएगा। दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।